वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम वीडियो देखने वाले हैं फील द साउंड्स ऑफ श्रीलंका। ये बहुत खास वीडियो होने वाली है। काफी रिक्वेस्टेड वीडियो थी और जिस दोस्त ने ये रिक्वेस्ट मुझे इंस्टाग्राम पर भेजी थी उसने कहा था आप सब वीडियो को भूल जाएंगे इसको देखने के बाद। तो आज हम देखेंगे क्या है इसमें। सो लेट्स स्टार्ट। ओह, फील द साउंड्स श्रीलंका। श्रीलंका श्री नॉट सीरी। साउंड फील करना। I think I can make a rhythm. ओहो, Make a rhythm. श्रीलंका शर्मा बना रहा है। एग Make a झाड़ू का साथ मिक्स हो गया, साथ के साथ make a rhythm. सारे मिक्स हो रहे हैं। ओ यार हर एक साउंड तो आप स्टार्ट ट्रेन यार जो ये वीडियो बनाई है इसका देखना क्या यूनिक हकीकत में कांसेप्ट है और वाकई में श्रीलंका यार के इस कल्चर मतलब को के कितना खूबसूरती के साथ ये वो दिखा साउंड के रहा है। तरीके के साथ उसने अटैच किया हर चीज को। यार काफी Outclass मेहनत, यार, बहुत awesome। मेहनत करनी पड़ती वाकई में। हर चीज को जोड़ा है ना उसने। रिक्शा भी आ गया। वाह, पूरे Simbade, Emilia Bala, Simbade, Emilia Doro, Simbade, Emilia Dave, Simbade, Emilia Dala, Simbade, Emilia Bala, Simbade, Emilia Doro, Simbade, Emilia Dave, Simbade, Emilia Dala. यार हाँ, सच में इसे ऐसे नहीं बोलते कि ये दुनिया पे पैराडाइज है। कसम से। कोई शक नहीं उसमें। Emilia Bala, Emilia Doro, Emilia Dave, Emilia Dala. वाकई में Emilia Bala, Emilia Doro, Emilia Dave. वैसे एक बात कहता चलूं कि हमने इतना वो बोलते हैं स्ट्रीट लेवल पर या इतना इस अंदाज से अभी तक श्रीलंका नहीं देखा था जो इस वाकई वीडियो में में दिखाया जा रहा हालांकि है। हमने मतलब करें जितने भी अच्छी सिटीज अच्छी वगैरह ड्रोन शॉट्स देखिए, कमाल लेकिन की इसमें ना वो गलियों का और गलियों- सारा निजाम जो है सारा ना, देहाती माहौल जिस टाइप का होता है ना गांव गांव लेवल लेवल का विलेज सब कुछ दिखाया जा रहा है और मजा आ रहा है। Emilia Dala, देखा वो स्कूल है, Emilia Bala, बिल्कुल निचली जिंदगी। Emilia Doro, Emilia Dave, Emilia Dala, Emilia Bala, कई जगहों से पाकिस्तान जैसा सेम से। Emilia Dave, Emilia Dala. वाओ, पानी का की साउंड आवाज चेक check। कर। हाँ, Bala, समंदर के अंदर वाला साउंड चेक कर। क्या फील, वाकई में फीलिंग एक आ रही है। Dala, जब मंदिर की ये मस्जिद थी। टिक टिक आएगा साउंड। Emilia Bala, Simbade, Emilia Doro, Simbade, Emilia Dave, Simbade, Emilia Dala, Simbade, Emilia
वही मैं सोच रहा था, एलिफेंट नहीं दिखाया गया एंड पर, वो झलक आई है झलक दी है क्योंकि श्रीलंकन वीडियो और एलिफेंट न दिखाया जाए। मेरे ख्याल में मैंने बहुत सी वीडियो देखी है, इस वीडियो को मैं सबसे पहले रेटिंग देना चाहूँगा। जितनी हमने वीडियो देखी है ना, कसम से टॉप 10 में मैं इस वीडियो को रखूँगा। जितना इसको देखकर मज़ा आया और एक फीलिंग महसूस हुई है श्रीलंका की, विलेज लाइफ की और कल्चर की और सादा जिंदगी और मज़े की, और वाकई में ना कमाल के लोग, कमाल का कल्चर, ग्रेट। मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि और मैं साथ में यार साउंड वाकई में ना फील, वाकई में ये फील द साउंड ऑफ श्रीलंका था जो हमने वाकई में फील किया। एक एक साउंड था जो दिल में चुभ रहा था, ऐसे लगा ये हमारे इलाके, हम यहाँ पे रहते हैं, बसते हैं। हर चीज को उसने दिखाया यार, हर चीज महसूस की गई और मजा आ गया इस वीडियो को देखने का। भाई ये जिस भाई ने ये मतलब कि ये सब कुछ बनाया है, जिस तरीके से एडिट किया है ना, उस भाई को भी उसको सलाम है यार, वाकई में ना बहुत उसने कमाल कर दिया है। आपको कैसा लगा लाजमी बताइएगा। हमारे पास और कुछ बोलने को है नहीं, बस आपसे ऐसे ही सुनना बोलते चाहेंगे और मजा आ गया यार, वाकई में वंडरफुल श्रीलंका। अपना ख्याल रखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बाय बाय।